तो फ्रेंड्स, आप लोग सब कैसे हैं? तो स्पेशली आप देख ही रहे हैं, ये स्मॉल रिव्यू है जो कि डिशवॉशर को रिलेटेड है। SN256i01GI इसका मॉडल है, जो कि एक सीमेंस का 13 प्लेस सेटिंग्स का मॉडल है। सिल्वर कलर का है। अगर आप इसके देख रहे हैं, बाहर से ग्रीन होती है, ये तो ये पॉलीथीन चढ़ी होती है। अदरवाइज इसकी जो बाहर की बॉडी है वो स्टेनलेस स्टील बॉडी है। ठीक है। अगर आपको इस डिशवॉशर का फुल रिव्यू लेना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके इस डिशवॉशर का फुल रिव्यू ले सकते हैं। इसके सारे फीचर जो भी है बेसिकली वो मैंने आपको बताए गए हैं। तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक